अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हेल्थ केयर की जानब से मैं हूं मोहम्मद हाशिम। आज हम आपको रिव्यू देने जा रहे हैं सिपोरक्स कैप्सूल 500 mg पर। इनके क्या यूजेस हैं, इनकी क्या बेनिफिट है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है और ये कौन सी कंपनी की है, इसके अंदर कौन सा फार्मूला है, ये सब तफसील जानने से पहले सबसे पहली मेरी समीन से गुजारिश है कि प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें। जो मेरे चैनल पर पहली बार है उनसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। सबसे पहले मैं आपको इसका थोड़ा सा तारुफ कराता चलूँ। सुपरक्स कैप्सूल एक अच्छी और टॉप लेवल क्लास जो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा टॉप लेवल कंपनी है GSK के ग्लेक्सोस्मिथक्लाइन कंपनी का कैप्सूल है और इसके अंदर जो फार्मूला तैयार किया वो सिफोलैक्सन एक डब्बी में 12 कैप्सूल है जो कि मुख्तलिफ किस्म के इन्फेक्शन के लिए, बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। खासकर ऐसे मजीद जिनको स्किन इन्फेक्शन का मसला है या नज़ला ज़ुकाम खांसी का मसला है या नमूनिया बुखार है या चेस्ट इन्फेक्शन है, इसके अलावा टाइफाइड बुखार के लिए भी आप इसको बेफिक्र होकर इस्तेमाल कर सकते हैं। खासकर ऐसे मरीज जिनको बाज़ इनके किडनी में इन्फेक्शन है, क्योंकि ज़्यादातर किडनी में इन्फेक्शन प्रोस्टेट के जैसे बनता है, तो इसको कंट्रोल करने के लिए अच्छा और टॉप लेवल के एंटीबायोटिक जैसा कि सिपोरक्स कैप्सूल एक ज़बरदस्त किस्म का कैप्सूल है। एक बार ज़रूर ट्राई करें, इंशाअल्लाह आपको इसका अच्छा और बेहतरीन किस्म का हर किस्म की इन्फेक्शन को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो और बेहतरीन किस्म का आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपको स्किन इन्फेक्शन का मसला है, मसलन मल्ले फोड़े निकल आते हैं, जिस्म पर दाने निकल आते हैं या प्राइवेट जगह पर दाने निकल आते हैं, खारिश बन जाती है और बहुत से दाने की वजह से एक्नीज बन जाती है और बाज़ फेस पर, चेहरे पर ऐसी खवातीन जो मुख्तलिफ किस्म की कॉस्मेटिक्स क्रीम लगाती हैं, वो मुख्तलिफ किस्म की कॉस्मेटिक्स क्रीम लगाने से उनके फेस पर काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्शन बन जाता है, दाने निकल आते हैं, जिसको कंट्रोल करने के लिए काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं और क्रीमें लगाती हैं और क्रीम्स यूज़ करते हैं कॉस्मेटिक्स, लेकिन उनसे कोई बेनिफिट मिले जब तक आप एंटीबायोटिक यूज़ नहीं करेंगे आपको इसका कोई अच्छा बेनिफिट नहीं मिलेगा। एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम पानी के साथ एक साथ खाने के बाद आपने लेना। इसका तरीका इस्तेमाल भी मैं आपको साथ साथ बता रहा हूँ। एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम खाने के बाद ले सकते हैं। इंशाअल्लाह आपको दूसरे ही दिन इसका रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। जब आप दूसरे दिन देखेंगे तो आपको हैरत अंगेज के तौर पर स्किन के हवाले से बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। वैसे आपने 7 दिन तक इस्तेमाल करना, 6 से 7 दिन तक इस्तेमाल करें। 6 से 7 दिन तक इस्तेमाल करना मुकम्मल तौर जो स्किन पर दाने निकलते हैं, एक्नीज बन जाते हैं, डर्मेटीज बन जाते हैं, स्किन इन्फेक्शन का मसला बन जाता है या प्राइवेट जगह पर खारिश बन जाती है, दाने निकल आते हैं, वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएंगे। इसके अगर आपको नमूनिया बुखार है, चेस्ट इन्फेक्शन है, नमूनिया बुखार एक ऐसा बुखार है जिसमें मुख्तलिफ किस्म के इन्फेक्शन साथ चलते हैं, मसलन नज़ला ज़ुकाम, खांसी, गले में रेशा, गले में सोजिश, कान का इन्फेक्शन और दांत का इन्फेक्शन, ये सब नमूनिया बुखार में चलता है। अक्सर जो ज़्यादा फैलता है वो चेस्ट नमूनिया में चेस्ट इन्फेक्शन ज़्यादा इफेक्ट करता है, क्योंकि चेस्ट इन्फेक्शन बाज़ वक़्त इतना शदीद होता है तो सांस लेने में दुश्वारी पेश आती है। जैसे इंसान सांस लेते तो गले से ऐसे महसूस होता है जैसे सीटी बजने की आवाज़ आ रही है, क्योंकि गले में जब ज़्यादा इन्फेक्शन फैल जाता है तो गले में और सांस की नाली में इन्फेक्शन बन जाता है, बलगम आ जाता है, जिसकी वजह से सांस लेने में दुश्वारी पेश आती है, जिसको कंट्रोल करने के लिए अच्छा और टॉप लेवल का एंटीबायोटिक होना चाहिए, जैसे कि सिपोरेक्स एक अच्छा और टॉप लेवल का एंटीबायोटिक है। एक बार ज़रूर ट्राई करें, इंशाअल्लाह इसका भी आपको अच्छा और बेहतरीन किस्म का रिजल्ट मिलेगा। एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम पानी के साथ लें, 6 दिन तक लें, इंशाअल्लाह बेहतरीन किस्म का रिजल्ट मिलेगा। इसके अगर आपको टाइफाइड बुखार है, टाइफाइड के लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एक कैप्सूल, एक कैप शाम सुबह, एक शाम 5 दिन तक इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह फिर भी आप इसका अच्छा और बेहतरीन किस्म का रिजल्ट पाएंगे। इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है वो गुर्दे के इन्फेक्शन के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। गुर्दे का इन्फेक्शन मुख्तलिफ किस्म का होता है, बाज़ को प्रोस्टेट की वजह से गुर्दे का इन्फेक्शन ज़्यादा फैलता है, गुर्दे में सोजिश बन जाती है, गुर्दे में इन्फेक्शन आ जाता है, इनके प्रोस्टेट पथरी की वजह से काफ़ी ज़्यादा गुर्दे में इन्फेक्शन फैलने के चांसेस बन जाते हैं, जिसको कंट्रोल करने के लिए अच्छा एंटीबायोटिक हो तो इसको कंट्रोल करता है, वरना इसको कंट्रोल नहीं करते। जैसे सिपोरेक्स एक बेहतरीन और टॉप लेवल का एंटीबायोटिक है। एक कैप्सूल रोज़ाना की बुनियाद पर रोज़ाना सुबह शाम इस्तेमाल करें, 5 दिन तक इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से इसका भी आपको बेहतरीन किस्म का रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा आपको बोन इन्फेक्शन का मसला है, बोन यानी कि बोन एस्ट्रोमेटिक, तो फिर भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा यूटी इन्फेक्शन में खवातीन और गिनोरिक इन्फेक्शन ये मेल में पाया जाता है, तो फिर भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। गिनोरिक इन्फेक्शन के लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और यूटी इन्फेक्शन के लिए भी आप इसको इस्तेमाल
کر سکتے ہیں۔ ایک بہترین قسم کا انفیکشن پہ اینٹی بائیوٹک ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو ہر قسمی بیکٹیریا انفیکشن کے حوالے سے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک زبردست قسم کا کیپسول ہے، ایک ضرور ٹرائی کریں، آپ کو بہترین قسم کا بینیفٹ ملے گا۔ باقی میں اس کے آپ کو سائیڈ افیکٹ بتاتا چلوں، بعض اوقات دانت کی شدید درد کے لیے خواتین اس کو استعمال کر لیتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کو سائیڈ افیکٹ ہو سکتے ہیں، کیونکہ حمل میں اس کو ہرگز استعمال نہ کریں، وہ پہلے اپنی ذاتی معالجے سے اوپینین لیں پھر اس کو استعمال کریں۔ اس کے علاوہ جگر کے مریض اور مرگی کے مریض وہ بھی اس کو احتیاط کے ساتھ استعمال کریں، وہ بھی پہلے اپنی ذاتی معالجے سے اوپینین لیں یا مشورہ کر لیں پھر اس کو استعمال۔ ایسے ہے کوئی بھی ایک چیز کلیئر کرنا ہے تو آپ کوئی بھی میڈیسن یوز کریں، ایسے ہرگز استعمال نہیں جب تک اپنے ذاتی معالجے سے اوپینین لیں۔ باقی اس کے استعمال سے آپ کو وومٹنگ بھی ہو سکتی ہے، ڈائریا بھی ہو سکتا ہے، زیادہ دیر استعمال کرنے پر آپ کو گردے کا انفیکشن بھی ہو سکتا ہے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ایک بہترین قسم کا کیپسول ہے جو میں نے آپ کو ریویو دیا ہے، اگر آپ کو میرا ریویو پسند آیا ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔